हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल द PB02 राइडर। सो फ्रेंड्स, आज सैटरडे था और छुट्टी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना बाइक की सर्विसिंग करा लूँ, क्योंकि एक लंबी राइड 500-600 किलोमीटर पहले भी की थी और एक बार में फिर की थी और 3000 किलोमीटर चला लिया था लास्ट सर्विस के बाद। और बाइक की बहुत गंदी हो गई है, देखिए आप। और इसकी जो चेन है वो भी काफ़ी ख़राब हो चुकी है आई थिंक, और उसकी क्लीनिंग और ल्यूबिंग की भी ज़रूरत है। प्लस जो इसका जो फ़िल्टर वगैरह आता है उसको भी क्लीन करवाना होता है, और इसके अलावा जो और भी इसकी जो इंजन के माइनर माइनर वर्क होते हैं वो करवाने पड़ते हैं। सो दोस्तों, इसलिए आज सैटरडे था तो मैंने सोचा कि चलो 10 बज गए हैं और अभी जाते हैं, एजेंसी खुल गई होगी और वहाँ जाके करवाएंगे सर्विसिंग। और सर्विसिंग करा के फिर आपको दिखाऊंगा मैं वहाँ पे कि यहाँ पे जो अमृतसर का जो है सर्विस सेंटर है उसकी सर्विस कैसी है। तो गाइस, हम निकल चुके हैं अपने घर से और ये हमारा एरिया है जो कि बहुत ही सुनसान है इस वक्त, क्योंकि सुबह सुबह हुई है अभी और बिल्कुल भी रश नहीं है और भीड़ नहीं है। लोग घरों के अंदर ही लगता है। और यहाँ मेरे घर से मतलब जो GT रोड है वो पूरा 1 किलोमीटर पड़ता है, तो वो मैं पहुँच गया हूँ GT रोड पर। और दोस्तों, ये आ गया सामने GT रोड। और टोटल वैसे यहाँ से जो है वो 12 किलोमीटर पड़ेगा एजेंसी का एड्रेस जो उसका। और और दोस्तों, मौसम का भी जो पता नहीं लग रहा है आजकल की, गर्मी कभी आ जाती है कभी ठंड हो जाती है। और सुबह देख लो आप, अभी भी मौसम जो वो काफ़ी सर्द है और लोगों ने स्वेटर भी पहने हुए हैं और जैकेट्स भी पहनी हुई हैं अभी भी। लेकिन दोपहर के टाइम पे बिल्कुल अपोजिट मौसम हो जाता है और जो गर्मी है वो ज़्यादा हो जाती है। तो यहाँ से चलते चलते अब ये GT रोड सीधा मैं जाऊँगा, सीधा बिल्कुल सीधा जाना, कहीं नहीं मुड़ना। और यहाँ से पूरा आई थिंक 10 किलोमीटर होगा एटलीस्ट, वहाँ जाकर मुड़ना पड़ेगा। तो मैं अब आपको एजेंसी पे ही जाकर आपको दिखाता हूँ कि वहाँ की सर्विस कैसी है और कितना टाइम लगा मुझे टोटली वहाँ पर। तो दोस्तों, फाइनली हमने GT रोड से टर्न कर दिया है हीरो स्पीडवे एजेंसी की ओर। और ये टर्न करते ही बस पास ही है। और ये देखो कैसे कट मारा है। ये लेफ़्ट साइड पे ये है हीरो की एजेंसी, और लगता है उस पर आ गया हूँ, शायद पहला बंदा कहीं मैं ही ना हूँ तो इसके लिए देखते हैं अंदर जाकर। ये है हीरो स्पीडवेज जो हमारे अमृतसर में है और काफ़ी फेमस एजेंसी है। तो फ्रेंड्स, जॉब कार्ड बनवा कर मैं इनके रेस्ट रूम में बैठ गया हूँ और बाइक जो है वो आते ही वॉशिंग के लिए चली गई है। गंदी वैसे मोस्टली जैसी बाइक होती है वो सर्विसिंग के बाद धोते हैं, लेकिन यहाँ पर बाइक पहले धोने की नौबत आ गई है, क्योंकि धोए के बगैर सर्विस हो ही नहीं सकती थी इसकी। फाइनली हमारी बाइक रेडी हो चुकी है और अब बिलिंग करते हैं। सो भाई, बिल जनरेट हो गया है और जो बिल इसका टोटल बना है 512 रुपये बना है, क्योंकि ये फ्री सर्विस थी। ये इस बाइक की 5th सर्विस है जो कि फ्री थी, और इसके बाद अब पेड सर्विस शुरू हो जाएंगी। और इसी के साथ दोस्तों मैं वीडियो को करता हूँ बंद। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, और प्लीज़ चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू टू ऑल, बाय बाय।